हेलो दोस्तों, प्रकाश फार्मेसी में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप के बारे में। देख सकते हैं हमारे पास 2 कोरेक्स डीएक्स सिरप रखा हुआ है। कोरेक्स डीएक्स जो कि 100 ml में है और 50 ml में। तो ये 2 पैकिंग में आती है आपको। छोटा पैकिंग 50 ml का है और बड़ा पैकिंग 100 ml का है। और ये जो इसकी एमआरपी है, तो देख सकते हैं जो बड़ा वाला पैक है उसके 132 रुपये 41 पैसे एमआरपी है। और जो छोटा वाला सिरप है उसका 76 रुपये 99 पैसे 76 रुपीज़ 99 पैसे जो एमआरपी है इसका। तो और यदि हम कंपोजिशन के बारे में बात करें तो डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरोफेनामिन मैलेट कफ सिरप है। तो ये 2 कंपोजिशन से मिलकर के बना है, जो कि फाइजर कंपनी इससे बनाती है। देख सकते हैं फाइजर कंपनी है। और यह जो इस्तेमाल होता है वो ड्राई कफ, कोल्ड एंड सॉर थ्रोट, 3 मतलब इस टाइप की कोई भी दिक्कत हो, यदि खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार, एलर्जी वाली किसी भी तरह की खांसी हो या गले के इन्फेक्शन, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन जैसे कुछ कई तरह के रोगों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, जो कि अल्कोहल फ्री है और कोडिन फ्री है। तो आप जानते होंगे कि पहले वाला जो कोरेक्स है वो अब नहीं आ रहा है। तो उसमें कोडिन फास्फेट होता था जिसकी लोग गलत तरीके से इस्तेमाल करने लगे, कुछ नशे के तौर पे इस्तेमाल किया जाने लगा, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने उसे बैन कर दिया है। तो अब उस कंपोजिशन में ना आकर के डेक्स्ट्रोमेथार्फेन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोराफेनामिन मैलेट कंपोजिशन, दुइये कंपोजिशन में मिल करके आ रहा है। तो इसका भी रिस्पांस अच्छा है। खांसी, ड्राई कफ हो या एलर्जी वाली कफ हो या कॉमन कोल्ड वाली हो या किसी तरह की आपको टॉन्सिलाइटिस हो, तो इस टाइप की किसी भी तरह की खांसी हो उसमें ये बहुत बढ़िया रिस्पांस देता है। और इससे उस टाइप की नींद तो नहीं आती है, बट हल्की फुल्की सुस्ती टाइप की महसूस होती है। तो ये कोडिन फ्री है और इसमें अल्कोहल का भी कोई मात्रा नहीं है, तो आप कोई भी इसे ले सकते हैं। चलिए इसके कुछ यूजेज जान लेते हैं, डोजेज जान लेते हैं, साइड इफ़ेक्ट भी जानते हैं और ट्रीटमेंट भी आपको हल्की फुल्की दवा भी बताने वाले हैं कि किस दवा को आप इसके साथ में ले सकते हैं। कभी कभी होता है कि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, अर्थात आपके सीने में किसी तरह के इन्फेक्शन होते हैं, तो नॉर्मल केवल सिरप से ही आपको आराम नहीं मिलते हैं, इसलिए आपको हल्की फुल्की मेडिसिन की भी ज़रूरत होती है। तो हम सारी चीज़ आपको बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम आपको बता दें कि यह जो है एंटीहिस्टामिन और एंटीटिस्यू और डिकॉन्जेस्टेंट दवाओं के समूह से बिलोंग करता है कोरेक्स सिरप, कोरेक्स डीएक्स। और इसके कुछ यूजेज हम जान लेते हैं। तो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। किसी तरह के एलर्जी की वजह से खांसी आ रही हो उसमें इस्तेमाल किया जाता है, या टॉन्सिलाइटिस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कॉमन कोल्ड में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि सॉर थ्रोट हो या स्नैजिंग, वाटरी आइज, वाटरी नोज, ड्राई कफ एंड कोल्ड। तो इस टाइप के जो भी दिक्कत है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब कुछ डोज की बात कर लें तो डोज में आपको 3 साल से 6 साल तक के बच्चों को 2.5 ml अर्थात 2.5 ml से 3.5 ml आप 2 से 3 टाइम देंगे। और 6 साल से 12 साल तक के बच्चों को 5 ml के आसपास में दे सकते हैं। 5 ml से 2 टाइम या 3 टाइम दे सकते हैं। और 12 साल से ऊपर के जो भी लोग हैं एडल्ट में, तो उन्हें आप 5 ml से 7.5 ml से 10 ml तक दे सकते हैं। यदि ज़्यादा खांसी आ रही हो तो आप 10 ml दे सकते हैं, 2 से 3 टाइम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ कन्फ्यूजन होती है कि प्रेगनेंसी में इसको दिया जा सकता है कि नहीं। तो हालांकि प्रेगनेंसी में दिया जा सकता है, 5 ml से 7.5 ml 2 से 3 टाइम आप दे सकते हैं। बट यदि कोई किसी तरह की कोई समस्या अगर लग रही है, कि कोई डाउट हो, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह सही दें, क्योंकि कभी कभी प्रेगनेंसी में कुछ कंडीशंस होते हैं जो कि आपका डॉक्टर खुद ही सजेस्ट करेगा कि ये देने वाला है आपको कि नहीं देने वाला है। फिर ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स भी थोड़ा सा कन्फ्यूज होती हैं, तो वो भी 5 ml से 7.5 ml 2 से 3 टाइम ले सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए कुछ साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं कि इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो कॉमन साइड इफ़ेक्ट में ड्रोजीनेस आपको अर्थात स्लीपनेस महसूस होगी, हल्के फुल्के सुस्ती या नींद टाइप की महसूस होगी। और वहीं रेयर साइड इफ़ेक्ट की हम बात करें, ट्रबल ब्रीथिंग हो या स्वेलिंग ऑफ द फेस पे आपकी किसी तरह की स्वेलिंग हो, लिप्स पे या नेक पे या टंग पे, या किसी तरह का आपको थ्रोट हो,
तो आप इसको ना लें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। रेयर साइड इफ़ेक्ट में आपको नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करना कंपल्सरी होता है, ज़रूरी होता है, क्योंकि कभी कभी दिक्कत ज़्यादा हो जाती है तो आपका नज़दीकी डॉक्टर ही उसके हिसाब से अपना एडजस्ट करेगा। डेजीनेस आपको रहेगा, हेडेक रहेगा, ब्लू रेड विजन रहेगा, या न्यूसिया, वोमिटिंग, डायरिया, रिंगिंग इन द ईयर, अर्थात आपके कानों में जोर की घंटी समझ में आएगी, सुनाई देगी, या बीपी का लो होना या हाई होना, या पल्स का लो होना, हाई होना। तो ये कुछ रेयर साइड इफ़ेक्ट हैं। ऐसे कुछ अगर दिक्कत आपको लगे तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर संपर्क करें। चलिए अभी इसका हम ट्रीटमेंट जान लेते हैं कि क्या ट्रीटमेंट दिया जा सकता है। तो ट्रीटमेंट में आपको एजिथ्रोमाइसिन 500 mg आती है। एजिथ्रोमाइसिन 500 mg, जिससे एजिथ्रॉल नाम से आती है, या अन्य भी कोई भी ब्रांड हो, आपको एजिथ्रॉल 500 mg में, और लीवोसिट्रोजिन एंड मोंटलीकास्ट। लीवोसिट्रोजिन मोंटलीकास्ट में एक टैबलेट आती है लीकॉप एम नाम से, या जेनेटिक में भी मॉली एल नाम से, या कई कंपनी या कोई भी ब्रांड मिल जाए आपको। लीवोसिट्रोजिन मोंटलीकास्ट उसका कंपोजिशन होना चाहिए। और एक कोई पीपीआई ले लें, जिससे गैस की गोली कहते हैं, हल्की फुल्की इससे गैस हो सकता है बने, तो एक कोई भी गैस की गोली ले लें साथ में। और साथ में आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी या पेन किलर ले लें, जैसे कि निमोसलाइड पैरास्टामोल हो या एसिक्लोफेनाक पैरास्टामोल हो। तो ये 4 टाइप की दवाएं हैं, जिसे आपको 3 दिन लेनी होगी एक टाइम। नॉर्मली आप एक टाइम लें, गर्म पानी से लें, और विशेषकर आपको ठंडे खाने पीने से, ठंड से आपको बचना होगा। तो ये इसके जो है ट्रीटमेंट है, जैसा कि मैंने आपको बताया, एजिथ्रोमाइसिन 500 mg, और एक पीपीआई ले लें, गैस की गोली, एक एंटी इन्फ्लेमेटरी एनाल्जेसिक, जिसे निमोसाइड पैरास्टामोल कहते हैं या एसिक्लोपैरा कहते हैं, और लीवोसिट्रोजिन मोंटलीकास्ट में। तो ये 3 दिन के लिए दवा आप ले लें, मात्र 3 खुराक, 3 डोज, और 3 दिन आप खा लें। काफ़ी हद तक आपको आराम हो जाएगा। किसी भी तरह का अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो या टॉन्सिलाइटिस हो, टॉन्सिलाइटिस में भी अच्छा रिस्पॉन्स देगा। यदि आपको पूरी तरह से आराम समझ में आए, लेकिन हल्के फुल्के यदि दिक्कत आए, तो आप 3 दिन से 5 दिन तक ये दवा चला सकते हैं, आपको आराम मिल जाएगा। तो ये रही कुछ जानकारी आपको कॉमन कोल्ड या टॉन्सिलाइटिस या अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, इस टाइप के जो भी वजहों से आपको अगर खांसी आ रही है, ड्राई कफ जिसे सूखा खांसी आ रही है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।